was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Hello everyone, welcome back to this beautiful place of Kerala. So we are in this town of Varkala, and Varkala is known for its beaches. And what I love about this place is the contrasting personality it has. You have got a site with tourists, you have got a site that is filled with local fishermen, and obviously, this being Kerala, you have got a site that has a charm of its religion. We have always loved the coastal towns, the gushing waves and the romantic sunset. Varkala is a complete seaside vibe package that any coastal town typically offers. There's something about this small town of Kerala. Varkala has a little more complex of a character. Varkala basically means a cliff. Vaise to Varkala is famous for its beach and beach vibes, but rather than this thing, Varkala is famous for its religious view. The beach Varkala is also called as Papanasham Beach, जहाँ पे माना जाता है कि स्नान करने से पाप चले जाते हैं, और जब किसी की डेथ होती है तो क्रेमेशन के बाद ऐश ऑफरिंग के लिए लोग यहाँ पे आते हैं। अपार्ट फ्रॉम बीचेस एंड टेम्पल्स, you can visit a Munro or Munro Island. Munro Island is a hidden pearl in the backwater, which is composed of a cluster of 8 islands. Each of them is separated by small water channels and lake. Munro Island is located about 27 km from Kollam and 46 km from Varkala. You can enjoy a canoe canal cruise in the lap of nature. And trust me, this is going to be a next level experience of your life. Apart from these places which I have covered earlier, in this video I am going to take you a very unique beach of Varkala where you can see backwater and the sea together. The name of this beach is Kapil Beach. एक तरफ beach है और एक तरफ lake है. Lake में लोग boating भी करते हैं, swimming भी करते हैं, और यहाँ से view बहुत अच्छा है. अब हम beach की तरफ जाएंगे. यहाँ से समंदर का नज़ारा बहुत अच्छा है. यहाँ से हमें सनसेट देखने को मिलेगा, और हमें अगर बीच में पानी पे जाना है तो हमें वहाँ पे दूर जाना पड़ेगा. अभी हम थोड़ा हाइट पे हैं और वहाँ से शायद एंट्री है. यहाँ पत्थर है, यहाँ जा नहीं सकते, और दूसरी साइड पे भी जा सकते हैं, लेकिन वहाँ लोग अभी कम हैं, मुझे नहीं दिख रहा. यहाँ पे पब्लिक ज़्यादा दिख रही है, तो वहीं की तरफ बढ़ते हैं हम धीरे धीरे. हम ऑलमोस्ट बीच पे आ गए हैं. ये रॉक्स से निकल के इफ यू आर वेजिटेरियन दिस इज वेरी हार्ड फॉर यू टू लिव हियर. हमें सुबह से सिर्फ एक वेज रेस्टोरेंट मिला है. आप यहाँ देख रहे हो क्राउड, ये सब यहाँ सनसेट देखने के लिए आए हैं, और थोड़ी ही देर में सनसेट होने वाला है. 6:30 बजे अप्रॉक्स सनसेट होगा.
और 5 बजे से होना शुरू हो जाएगा और इस समय 5:57 हो रहे हैं, थोड़ी देर में सनसेट हो जाएगा। तब तक हम चलते हैं आगे की तरफ, देखते हैं सामने एक हट जैसा दिख रहा है, जाके देखते हैं वहां पे है क्या। बहुत शांति है इस बीच पे इतने लोगों के होने के बाद भी। और दूसरी बात कि यहाँ गंदगी बिल्कुल नहीं है, किसी ने वो खा के सब कुछ फेंका नहीं है, रैपर्स नहीं है, कुछ नहीं है, अच्छा है, साफ सुथरा। यहाँ पे आप पैराग्लाइडिंग भी कर सकते हो, बहुत सारी वाटर एक्टिविटीज भी होती हैं, आप पैराग्लाइडिंग कर सकते हो। अभी हमने जब वहाँ पे हम वीडियो बना रहे थे, वहाँ मैंने किसी को पैराग्लाइडिंग करते हुए भी देखा था। और बोटिंग भी होती है यहाँ पे, बट वो पब्लिक बोट नहीं है आई गेस, ये हट जैसा है बट एक्चुअली ये शॉप है। यहाँ की डेकोरेशन तो बिल्कुल ही अलग है, इन्होंने बॉटल्स रखा रखी हैं, वाह। Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing. Won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. सनसेट होने के बाद हम डायरेक्ट अपने रूम की तरफ जाएंगे। हमारे पास दो ऑप्शंस हैं, या तो हम जैसे आए थे बाय ऑटो वैसे जाएं, या तो हम वॉकिंग जाएं। वॉकिंग यहाँ से 4.7 किलोमीटर दिखा रहा है, बट वो बीच के बगल बगल से ही जाना है हमें, तो देखते हैं हम क्या करते हैं, आपको अपडेट करेंगे। और जब से मैं यहाँ बैठी हूँ, ये पपी जिससे मुझे डर भी लग रहा है, ये खेल ही रहा है मेरी वाटर बॉटल के साथ में। I'm not that kind of hard dog lover, even I don't like dogs, but ये पपी क्यूट है। तो सर्वसम्मति से हमने ये डिसाइड किया है कि हम जैसे आए थे वैसे ही जाएंगे, क्योंकि हम 4.7 किलोमीटर नहीं चल पाएंगे, तो हम ऑटो से ही जाने वाले हैं, क्योंकि ऑलरेडी हमें कल ट्रेन पकड़नी है कन्याकुमारी की और वहाँ भी चलना पड़ेगा, तो हमें कंटिन्यूसली ट्रैवल करना ही है। और 10 बजे की हमारी ट्रेन है कन्याकुमारी की, तो अभी हम घर पर जाएँ, हम अभी रिजॉर्ट पे जाएंगे, वहाँ अपना रूम क्लीन कराएंगे और फिर हम आराम करेंगे। और उससे पहले हम देखेंगे हमें कोई प्योर वेज रेस्टोरेंट मिल जाता है तो हम कुछ खा भी लेंगे। बीच के साइड में ये जो रॉक आप देख रहे हो ना, एक्चुअली देयर इज अ रीजन बिहाइंड दिस। एक्चुअली एक बार ऐसा हुआ था कि बीच और
ये लेक, इन दोनों के बीच में डिस्टेंस काफ़ी कम है, जिसकी वजह से एक बार हाई टाइड जब आई थी लेक का भी पानी बढ़ गया और ओशन का भी पानी बढ़ गया, जिसकी वजह से यहाँ बैठे जितने लोग थे उनमें से कोई नहीं बचा, ऐसा लोकल से सुनने में आया है। तो ये है बीच और ये है लेक। अब गवर्नमेंट यहाँ पे धीरे धीरे पत्थर डाल रही है ताकि दोनों सेपरेट हो सके। हम यहाँ वापस आ गए हैं सुप्रभातम में, दिस इज ओनली वेज रेस्टोरेंट इन फॉरकला, और यहाँ पे प्योर वेज खाना बहुत ही रिजनेबल प्राइस में मिल जाता है। ये इनका मेन्यू है। After having dinner, we are going back to our resort because कल हमें कन्याकुमारी के लिए निकलना है, लेकिन उससे पहले हमें ब्लैक सैंड बीच पे भी जाना है। अगले वीडियो में हम जाने वाले हैं कन्याकुमारी, जिसका थोड़ा सा ग्लिम्स मैंने इस वीडियो में ऐड किया है, जो कि अपने यूनिक सनराइज और सनसेट पॉइंट्स के लिए जाना जाता है। कन्याकुमारी इज़ ऑल्सो रिफर्ड to as the lands end। तो जल्दी से करें चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। तो आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।